बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व मान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से एक बार दोबारा आपको बच्चों वाली बकरियाँ दिखा रहे हैं। जैसा कि हमने बुध वाले दिन मंडी का आपको बच्चों वाली बकरियों का विज़िट करवाया था, आज दोबारा हफ्ते वाले दिन भी पहले आपको बच्चों वाली बकरियाँ दिखाते हैं। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह से आपको कुर्बानी के बकरे और भी बच्चों वाली बकरियाँ सारा माल दिखाते हैं। ये इसके साथ दो जो बच्चे हैं नारे मादी हैं, दो नर मादी हैं। दिखाओ ज़रा, दूध पिला के दिखाओ। ये दूध पिला के आपको दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। एक मेल है और एक फीमेल है, ये आप लोग देख लें। ये मेरे प्यारे भाई माशाल्लाह से आपको बकरी दिखा रहा हूँ, ये देख लें। ज़बरदस्त रूट का लास्ट चीज़ है। इसका भी रेट भी पूछते हैं भाई से और इसका आपको हवाना वगैरह भी दिखा दूँ। ये देखें, बड़ी खूबसूरत रूट का लास्ट चीज़ है, ज़बरदस्त बकरी है मेरे प्यारे भाई। दूध देख लें इसका अल्हम्दुलिल्लाह से। एक मेल है। अच्छा, मेल कौन सा सफ़ेद वाला है? अच्छा, जिसका निशान है वो मेल है मेरे प्यारे भाई। वो बकरी के ऊपर गया है, जो फीमेल है ना वो बकरे के ऊपर गई है माशाल्लाह से। ये देख लें, ये वाला मेल है अल्हम्दुलिल्लाह से। और ये अच्छा, कितना रेट मांग रहे? सही से रेट बताना है, गलत बात नहीं मांगनी। फाइनल कितने में दोगे? जो देने वाली बात है ना, 95,000 रुपये में फ़ाइनल देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। पहला सुआ है, दूसरा सुआ है इसका, दूसरा सुआ है मेरे प्यारे भाई। 95,000 रुपये में ये देख लें अल्हम्दुलिल्लाह से बकरी देखें। और इसकी क्वालिटी और इसकी खूबसूरती आपके सामने। अगर ये 85 तक या 80 तक दे देना तो माशाल्लाह से बकरी ठीक है, क्योंकि नस्ल के ऊपर है माशाल्लाह से बकरी। काफ़ी खूबसूरत रोड क्लास चीज़ है। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर दिखाइए। ये देखें, बच्चे बिल्कुल इसी के हैं, बच्चों के पास बिल्कुल दौड़ के जा रही है माशाल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये देखें मेरे भाई माशाल्लाह, लादने पड़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह से। जाइए दोस्तों, माशाल्लाह से अभी आपको ये गबन बकरी भी दिखाता हूँ, साथ साथ और भी आपको बकरियाँ दिखाते जाएंगे। ये गबन बकरियाँ बाबा ऐसे ले रहे हैं जैसे कसाई ले रहा हो। ये दांत चेक कर रहे हैं, दांतों में पूरी हो चुकी है, 6 दांत से ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह से। थोड़ा सा आगे ले आना भाई। ये देखें माशाल्लाह से, आपको इसका हवाना वगैरह भी दिखाता हूँ। चाचा हुसैन थोड़ा साइड रहो। ये देखें मेरे भाई माशाल्लाह से। यार भाई कितना रेट मांग रहे हो? फाइनल कितना है? 200 फाइनल देने वाले 75,000 रुपये में फ़ाइनल देंगे। ज़रा बकरी की इस तरफ चला के दिखाएं। ये 75,000 रुपये में कह रहे हैं मेरे प्यारे भाई। बड़े पेट की बकरी है माशाल्लाह से। तैयार बकरी जो होती है ना, उसकी ये निशानी होती है। हर बकरी जिसका हवाना होना लोग कहते हैं जी गब्बन है, वो मेरे प्यारे भाई ऐसा नहीं होता। दूध वाली बकरी भी होती है, पेट भी देखा करो आप अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर दिखा। इसका चेहरा दिखाओ, वो वाला कान पकड़ो। ये देखो मेरे भाई, नहलाई धुलाई हुई नहीं, खड़ी हुई, 8 दांत है। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जाना। ये बंदा लगा हुआ है, इसको रेट लगा रहा है, 70 तक पहुंचा हुआ, लेकिन अभी तक इसने मेरे ख्याल से दी नहीं है इसको। दोस्तों माशाल्लाह से ये एक अबलग प्रिंट की बकरी है और दोनों इसके साथ अबलग बच्चे हैं। दोनों मेल हैं, फीमेल हैं, दोनों मेल हैं। जालक इसकी उतार के ज़रा दूध पिला के दिखाओ। इसका दूध पिला के आपको दिखाता हूँ, फिर इसका रेट भी पूछते हैं मेरे प्यारे भाई से अल्हम्दुलिल्लाह से, क्या मांगता है और कितने में देगा, ये आप लोग देख लें। दोनों ज़बरदस्त बच्चे हैं माशाल्लाह से मेरे भाई। दूध की भी काफ़ी अच्छी है। ले आओ, पास ले आओ ज़रा भाई। ये देखो, देख रही है पहले बच्चों को कि इसी के बच्चे हैं तो दूध पीने देगी, वरना नहीं। ये देख लें, ठीक है मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह से इसका रेट भी भाई से पूछते हैं, बिल्कुल सस्ते रेट में बनेगी। जो भाई रब्ता करेगा, दोनों मेल है। और इसका आपको हवाना भी दिखाऊँ ना, ये देखें माशाल्लाह से। अभी है भी पहले सुए की, ज़बरदस्त है। आप दूध पिला के आप बच्चों को 1 लीटर कम से कम दूध निकाल सकते हैं। देखिए इसका हवाना आप पिलाने दो, ज़रा पीने, थोड़ा सा पीने दो। ये देख लो, ठीक हो गया बस, ये माशाल्लाह से। अच्छा हाफिज़ साहब, कितना रेट मांग रहे हो इसका? नहीं यार, अल्लाह के बंदे, रमज़ान मुबारक का आज कौन सा रोज़ा पता है? हाँ, 19 वाला रोज़ा। आज पैकेज देना है फाइनल। नहीं देने वाली बात, इससे कम नहीं होगी। दोनों नारे फाइनल बता दो प्यार मोहब्बत के साथ। फाइनल डिस्काउंट 60 की हो जाएगी। 60,000 रुपये मेरे प्यारे भाई, ये बकरी आपको मिल जाएगी। दोनों मेल हैं इसके साथ। ये देखें आप लोग, अबलग प्रिंट के बच्चे हैं। और दांतों में कैसी है दिखाओ। दांतों में 4 दांत है मेरे प्यारे भाई। पहले सुए की बकरी है। आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। प्रिंट बड़ा ज़बरदस्त है। दोनों बच्चों के साथ 60 बोला है। मज़ीद भी अगर कोई भाई रब्ता करेगा ना, मैं आपको 2-3 हज़ार की कमी पेशी करवा दूँगा, ठीक है मेरे भाई। अच्छा, ये सफ़ेद माशाल्लाह से बच्चों वाली बकरी खड़ी है। इसका भी रेट भाई से पूछते हैं। इसके साथ क्या है? इसके साथ एक मेल और एक फ़ीमेल। कितना रेट है इसका? फाइनल कितने में दोगे? फाइनल 60,000 रुपये में। इसको जालक ज़रा दूध पिला के इसका दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। 60,000 रुपये में देखें, सस्ती बकरियाँ लगा दी अल्हम्दुलिल्लाह से। ये भी पहले सुए की बकरी होगी। ये देखिए, इसका भी दूध माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा है। ये देख लो, ज़बरदस्त रूट का लास्ट चीज़ है। थोड़ा सा दूध पिला के दिखाओ। ये देख लें मेरे प्यारे भाई, एक पीर है इस तरफ से और दूसरे को भी थोड़ा सा पिला के आपको, यानी कि एक मेल और एक फ़ीमेल है। 60,000 रुपये में फ़ाइनल बन जाएगी, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अभी चलते हैं, अगर आपको कुर्बानी का माल दिखाते हैं। बस करो यार,
और ये दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से ये 2 4 6 8 10 बकरे सबसे पहले आपको दिखा। अब्दुल ये 2 दांत है, खीरे हैं? 4 2 दांत 6 खीरे। अच्छा, कितना मांग रहे हो इनका रेट? मांगने के लिए तो 65 हज़ार। देने वाली बात 50 हज़ार रुपये में ये फ़ाइनल बनेंगे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। लेकिन आपको अपना आइडिया दूँ ना, ये 45 तक बन जाए ना माशाल्लाह से, तो बकरे इस रेंज के अंदर ठीक है। हफ्तेवार की मंडी है, ठंडी मंडी होती है, नॉर्मल कस्टमर आता है और माल तो आज थोड़ा सा आया हुआ है, लेकिन बंदे जो है ना नॉर्मल वाले आए हुए हैं, यानी कि जो लेने ख़रीदार है ना वो नॉर्मल आए हुए हैं, माल सही आया हुआ है आज अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आगे चलते हैं ज़रा, आपको ये सामने एक लॉट खड़ी है, ये खसी बकरे हैं मेरे ख्याल से। भाई से पूछते हैं ये कितने बकरे हैं और ये भाई क्या मांगते हैं। भाई ये खसी हैं? हेलो, खसी हैं? कितने हैं टोटल? 8 बकरों को कितना मांग रहे हो आप? 75 फाइनल कितना में छोड़ोगे? देने वाली बात यार, 60 दे देंगे। धुंधे हैं सारे? धुंधे और खीरे मिक्स हैं। टोटल कितने हैं? 8 बकरे हैं, 4 2 दांत होंगे, यूँ समझ लो 4 इसके अंदर खीरे होंगे। 60 हज़ार रुपये भाई बता रहा अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग बकरे देख लो और इनकी क्वालिटी और इनकी खूबसूरती आपके सामने है। आगे चलते हैं मेरे प्यारे भाई, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी है, इंशाल्लाह से आपको एंड तक वीडियो दिखाएंगे और मज़े वाली वीडियो बना के देंगे आज ज़बरदस्त तरीके से। पहले आपको पता है बच्चों वाली बकरियाँ दिखाई हैं, अभी अल्हम्दुलिल्लाह से कुर्बानी के बकरे दिखा रहा हूँ आपको। और बाकी मेरे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से ये लॉट भी आपको अभी दिखा रहा हूँ। और ये सफ़ेद बकरे हैं, सारे के सारे ज़बरदस्त और उठ क्लास चीज़ें। ये देख लें, ये भाई काफ़ी मेहनत करें इनके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह से। चारा शरा भी सुबह इनको खिला रहे हैं और इनका रेट भी भाई से पूछते हैं ये भाई क्या मांगते हैं और कितने में देंगे, टोटल कितने बकरे हैं ये आप लोग देख लें मेरे प्यारे भाई। इनसे जो नॉर्मल वाले भी दिखाएं हैं, मज़ीद अच्छे बकरे भी आपको दिखाते जाएंगे। हफ्तेवार की मंडी है, जो सबसे बड़ी मंडी है वो मोहम्मदपुर की होती है। नंबर मेरा लिख लें 03314739 वाले पर रब्ता करें। और अल्हम्दुलिल्लाह से अगर आपको ये लाटें चाहिए भी ना, तो इंशाल्लाह से आप लोग लाजमी कांटेक्ट कर लिया करें, मुझसे पूछ लिया करें कि शादी भाई ये बकरे ये अवेलेबल हैं या किस तरह के हैं। फरहान भाई कितना मांग रहे हो रेट इनका? फाइनल कितने में छोड़ोगे? इसके अंदर 2 दांत कितने हैं और खीरे कितने हैं? बाकी सारे 2 दांत। टोटल हैं कितने बकरे? 13 बकरों की लाट है मेरे प्यारे भाई। 3-4 खीरे बकरे हैं, बाकी सारे के सारे 2 दांत हैं और वाइट राजनपुरी ओरिजिनल बकरे आपको बारी बारी दिखा देता हूँ। ये आप लोग देख लें, लाट के अंदर ज़बरदस्त बकरे हैं, सारे राजनपुरी नहीं। ये एक बकरा जो है ना ये अबलग के अंदर आया सिंगू में, बाकी सारे वाइट बकरे हैं मेरे प्यारे भैया। आप लोग बकरों की क्वालिटी और इनकी खूबसूरती आप लोग चेक कर लो। आगे चलते हैं ज़रा, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये आज याद कर लें कि हफ्तेवार की मंडी है अल्हम्दुलिल्लाह से, डेरा गाजी खान में लगती है। और बाकी जो मोहम्मदपुर की लगेगी वो यानी कि राजनपुर रोड के ऊपर ही लगती है, बिल्कुल पीर वाले दिन सबसे बड़ी मंडी लगनी है। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। और ये अभी ना तीसरी लॉट भी आपको राजनपुरी बड़े बकरों की दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, ये भी आप लोग चेक कर लें। बाकी मेरे प्यारे दोस्त, और इनका रेट भी आपको पूछ के बताता हूँ। ये कितने बकरे हैं टोटल, भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देगा। ये भी हैं सारे वाइट राजनपुरी हैं, ये आंडल खसी बकरों की भी आपको मज़ीद लाटें दिखानी है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर लें मेरे प्यारे भाई, सारे बकरे ज़बरदस्त हैं। हम आपके लिए मेहनत करते हैं, हम चाहते हैं कि आपको अच्छी से अच्छी चीज़ मिले और सस्ती मिले। नादर भाई कितने बकरे हैं? ये धुंधे हैं खीरे हैं? और कितना रेट मांग रहे हो इनका? 75 फाइनल कितने में दोगे? देने वाली बात, बिल्कुल जो पक्की सक्की बात हो, बिल्कुल देने वाले। फाइनल दोस्तों 65 हज़ार रुपये के हिसाब से भाई ने बताए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से यूँ समझ लें आपको 2-3 हज़ार रुपये की मज़ीद भी कमी पेशी हो जाएगी। जो भाई लेना चाह में से पहले रब्ता कर लें। इसके अंदर तकरीबन 2 बकरे सिंगू में हैं, 3 बाकी जो है ना सारे मोने। आज ये समझ लें रमज़ानुल मुबारक का 19वां रोज़ा है मेरे प्यारे भाई, 10 से 11 दिन बचे हैं। जो दोस्त लेना चाहे ना मैं आपसे यही बोलूँगा आप लोग जल्दी से परचेज़ कर लें, क्योंकि यही बकरा 70-75 तक ऑलरेडी जाने वाला है, ये मैं आपको बता दूँ। ठीक है मेरे भाई, आप पीछे होना तरह अपना ये देखें मेरे भाई, ज़बरदस्त चीज़ें। और ये एक लॉट खड़ी है देसी बकरों की, इनका भी रेट पूछते हैं। ये हैं सारे खसी माशाल्लाह से, बना बनाया खसी बकरा है और ज़बरदस्त और उठ क्लास चीज़ें। ये बंदा नहीं खड़ा हुआ, इसका मैं आपको अपना एक आइडिया दे दूँ। ये कम से कम मेरे प्यारे भाई अगर आपको 65 तक बन जाए या 62-63 तक ना, तो माशाल्लाह से बकरे ठीक हैं। क्यों? क्योंकि ये खसी बकरे मेरे प्यारे भाई ज़बरदस्त और उठ क्लास चीज़ें। आगे चलते हैं ज़रा, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। ये एक सामने लॉट खड़ी है, ये भी आप लोग देख लें। 3 बकरे खड़े हैं, भाई से पूछते हैं। तीनों का एक झालर में खड़ा है, 2 थोड़े जो है ना राजनपुरी नॉर्मल में। चाचू कितना मांग रहे हो 3 बकरों का? चाचू फाइनल कितना में दोगे? 65 हज़ार के दिखाएँ ज़रा अपने बकरे। 65 हज़ार के हिसाब से मेरे प्यारे भाई बाबा जी ने बताएं। ये आप लोग बकरे देख लो। अच्छा धुंधे हैं या खीरे हैं सर? 2 दांत है तीनों।
तीनों 2 दांत के बकरे हैं मेरे प्यारे भाई, ये आप लोग देख लें 65,000 के हिसाब से। आगे चलते हैं ज़रा, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। और मेरे प्यारे भाई माशाल्लाह से 2 बकरे ये खड़े हैं, इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं और ये भाई क्या मांग रहे हैं और कितने में देगा। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग बकरों की क्वालिटी और ख़ूबसूरती देख लो। प्योर राजनपुरी बकरे हैं, कम रेंज वाले बकरे भी दिखाने हैं और बड़ी रेंज वाले बकरे भी आपको दिखाने हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये जोड़ी का रेट पूछते हैं भाई से और ये भाई क्या मांग रहे हो, कितने में देगा। अल्हम्दुलिल्लाह से बकरे काफ़ी अच्छे आ रहे हैं मंडी के अंदर। ये आप लोग देखें ना, एक भाई सामने बकरा लेके आ रहा है, वाइट राजनपुरी ज़बरदस्त बकरा। मामू जी कितना रेट मांग रहे हो, फाइनल कितने में दोगे? 2 का 60 2 कम 60 के। ये 55 तक नहीं बनेंगे दोनों? 55 तक बन जाए। 1,10,000 की जोड़ी बन जाएगी, पक्की बात है। खीरे हैं, धुंधे हैं, दिखाओ। पक्के खीरे। पक्के खीरे हैं जी दोस्तों, वाकई दांत में विथ आ गई है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो 1,10,000 रुपये की ये जोड़ी बनेगी अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं ज़रा, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे। माशाल्लाह से दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से अभी आपको ये जोड़ी दिखा रहा हूँ मक्खी चीने बकरों की। तो ये जोड़ी का रेट बाबा जी से पूछते हैं, ये क्या मांगते हैं। चाचा ज़रा साइड देती हुई ये बकरा दिखाएंगे अपना। ये माशाल्लाह से इस तरफ से मैं आपको दिखा दूँ ना। बाकी ये मुंदरे छतरे भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मशहूर होते हैं, लेकिन हम आपको बकरों की वीडियो दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छे और ख़ूबसूरत और नस्ली बकरे माशाल्लाह से, प्योर मक्खी चीने। चाचू जी खस्सी आंडल है, आंडरन कितना रेट मांग रहे पे चाचू, कितना रेट मांग रहे पे? 1,80,000। फाइनल कितना था पर्सन? 1,60,000 रुपये। ज़रा छोड़ी बकरे को चाचा, 1,60,000 रुपये के कह रहे हैं मेरे भाई। दोनों 2 दांत के आंडल हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग बकरों की क्वालिटी और इनकी खूबसूरती आप लोग चेक कर लो। बड़े ताकतवर बकरे हैं माशाल्लाह से, लग नहीं रहा कि आंडल हैं, जैसे खस्सी हो ना, बिल्कुल ज़बरदस्त चीज़ हैं। और ये एक सामने सफ़ेद बकरे का रेट भी हम पूछते हैं भाई से। लाला कितना पैसा मांग रहे हो? धंधे खीरा है, धंधा दिखावी भैया। 4 दांत कितना था बन से फाइनल? फिर फाइनल 65,000 रुपये का बनेगा, 50 तक नहीं बनेगा फाइनल। ये 65 ज़रा चला के दिखाओ, ठीक है टांगों का ये दिखाओ मैं आपको दोस्तों। 65,000 रुपये बता रहा है माशाल्लाह से। ये देखें, वापसी ले आओ, वापसी ले आओ। ठीक है भाई माशाल्लाह ज़बरदस्त है अल्हम्दुलिल्लाह से। ठीक हो गया फिर भाई। और ये मुंदरे वगैरह भी यहाँ पे होते हैं इंशाल्लाह से, इनकी वीडियो हम दूसरी अपलोड करेंगे। और ये बकरा माशाल्लाह से दोस्तों देख लो, खस्सी बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह से। इसका रेट भी भाई से पूछते हैं कि भाई क्या मांगते हैं और कितना में दें। दोनों खीरा है सर, कितना मांगते भाई चाचा? फाइनल कितना ना पर्सन? 60 का नहीं बनेगा। इस तरफ ले आओ ज़रा बकरे को। ये दोस्तों बकरा देख लो अल्हम्दुलिल्लाह से, खूबसूरत और तलाश चीज़ है माशाल्लाह से, बहुत प्यारा बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं, लेकिन 60 का बन जाए ना तो माशाल्लाह से बकरा ठीक है मेरे प्यारे भाई। इस तरह वही छोटे बकरे नॉर्मल साइज़ वाले बकरे खड़े हुए हैं। लेकिन उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह से हम एक नई वीडियो के साथ जल्दी हाज़िर होंगे आपकी खिदमत में। या अपने फार्म की वीडियो होगी या तो अल्हम्दुलिल्लाह से अपना यानी कि मंडी की कोई आपको पीर की मोहम्मदपुर की भी अपडेट दे सकते हैं। ठीक है प्यारे भाई, थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।